ये यहाँ पर एक खाली प्लॉट में, जिसका प्लॉट है क्लोरीन के 7 सिलेंडर काफी समय से यहाँ पर पड़े हुए थे और जिसमें लीकेज हो गया है और काफी जो बड़ी घटना घटने का खतरा था। लेकिन अपने शासन और प्रशासन, अपने जो है एसडीएम महोदय, एडीएम महोदय, कप्तान साहब और अपने जो है पुलिस प्रशासन के और अपने ग्राम प्रधान जी की सक्रियता, सबकी सक्रिय से एनडीआरएफ एसडीआरएफ की टीमें यहाँ पर मौके पे मौजूद हो गई और इस स्थिति पे कंट्रोल किया गया।